कैंप फायर कुकिंग इन द अनदर वर्ल्ड का सीज़न 2 आ चुका हैगा और ये एक इसी का ही एनीमे का और इसके अभी तक 5 से 6 एपिसोड आ चुके होंगे और जो इसको स्टूडियो एनिमेट कर रहा है वो है मापा स्टूडियो। और हम सभी को अच्छे से पता है कि मापा स्टूडियो बहुत ही अच्छे एनिमेशन क्वालिटी हम सभी को डिलीवर करता है और ये एनिमे है वो दूसरे इसी का ही एनिमे की तरह फाइटिंग, एक्शन इन सभी को अलग हटाते हुए एक सिंपल कुकिंग बेस्ड एनिमे के ऊपर ज़्यादा फोकस करता हैगा। और हमें इसमें जो हमारा मेन प्रोटैगनिस्ट है वो हमको अलग अलग डिशेस बनाते हुए भी दिखाया जाता है और जिसका एडवेंचर भी हमको देखने को मिलता है। उसके नए नए दोस्त हम मिलते रहते हैं उसके बीच में और इसमें बहुत ही अच्छे से हमको इनकी स्टोरी लाइन बताई जाती हैगी। और अभी तक आपने ये एनिमे नहीं देखा तो ज़रूर से जाके देखिए।